फाइनली वो समय आ चुका है जिसका आपको भी इंतजार था और मुझे तो बेसब्री से इंतजार है। तो भाई फाइनली मैंने गाड़ी सेलेक्ट कर ली है और कौन सी गाड़ी लेने वाला हूं वो जल्द आपको दिखाऊंगा। फिलहाल मैं जा रहा हूं शोरूम पर गाड़ी की बुकिंग के लिए। तो चलो चलते हैं फटाफट से क्योंकि मैं लेट हो चुका हूं। मोटी जान मोटा पैसा दिखा दो कोई मारे जैसा, भीड़ में दिखे अलग चमक ऐसी, चोरी चिल्लावे पैसा ही। मोटी जान मोटा पैसा दिखा दो कोई मारे जैसा, भीड़ में दिखे अलग चमक ऐसी, चोरी चिल्लावे पैसा ही पैसा। पैसा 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 किसी